आपका स्वागत है। ये मैंने 250 ग्राम कच्ची हल्दी, आज हम उसका अचार बनाने जा रहे हैं। सबसे पहले हमने उसको धोकर धो लिया था, उसके बाद हम उसको छीलेंगे। इस प्रकार से हम सारी हल्दियों को छील लेंगे। करके हम थोड़ा ठंडा करेंगे, उसके बाद फिर सब मसाले और हल्दी मिलाएंगे। हो गया है, हम इसमें 1/4 चम्मच हींग डालेंगे। हींग डालने के बाद हम इसमें मेथी दाना पाउडर डालेंगे, ये सरसों डालेंगे, सरसों का पाउडर डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे जो हमने काट के रखी। डालेंगे हम इसमें ये अदरक पाउडर डालेंगे और ये नमक डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स करके आज के अब जो हमने नींबू का रस निकाल के रखा था ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स करके 4-5 घंटे के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद सूखे बर्तन में, कांच की बर्तन में हम इसको भरकर रख लेंगे और 2-3 दिन धूप में रख देंगे। ये अचार हमारा खाने लायक तैयार हो जाएगा। ये हमने घंटे में भर कर रख दिया है और अब ये 2-3 दिन के लिए हम इसको धूप में छोड़ देंगे। वैसे ये 4-5 घंटे में खाने के लिए तैयार हो जाएगा, पर आप फिर भी इसको 2-3 दिन धूप में रखेंगे तो उसका टेस्ट और बढ़िया हो जाएगा। तो इस अचार को हमने धूप में रखने से इसकी लाइफ और बढ़ जाती है। पर यदि अचार को आपको 2-3 महीने के लिए रखना है तो आप इसको तेल में डुबा कर रखिए। थोड़ा सा तेल और डालिए इसमें, गरम करके ठंडा करके फिर उसमें डालिए, तो आपका अचार ख़राब नहीं होगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि सर्दियों का मौसम है तो कच्ची हल्दी आसानी से मिल जाती है, तो हम अचार बना सकते हैं। तो चलिए आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और यदि मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट्स कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। थैंक यू।